नमस्कार दोस्तों, ये कोर्क का 800 कीबोर्ड है। ये देखिए PA800। इसमें स्पीकर का प्रॉब्लम है, साउंड नहीं आ रहा है इस वाले स्पीकर में। अभी हमने इसको ओपन किया है। ये देखिए, अभी इसके साउंड आईसी में प्रॉब्लम है। ये साउंड आईसी है। अभी हम इसको रिप्लेस करेंगे, फिर उसके बाद आपको चेक करके बताएंगे इसका स्पीकर आउटपुट कैसा आ रहा है। ये दोस्तों, हमने आईसी रिप्लेस कर दी है। अब हम इसको फिट करेंगे बॉक्स को पूरा, फिर आपको चेक करके बताएंगे। ये रिप्लेस कर दी हमने आईसी। ये कीबोर्ड चालू हो चुका है। ये इसका साउंड आ चुका है। ऐसे किसी भी इंस्ट्रूमेंट को रिपेयर करने के लिए